एस्कोरिल एलएस सिरप, लेवोसाल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड एंड गुएफेनेसिन। ब्रोंकोडायलेटर है ये, म्यूकोलाइटिक है ये। जो भी कफ फेफड़े में जमा हुआ है उस कफ को बाहर निकालने में यह सक्षम है। 10 ml 3 टाइम एडल्ट पर्सन ले सकते हैं। 5 साल से ऊपर के बच्चे को 5 ml 2 टाइम दिया जा सकता है। रिकमेंडेड डॉक्टर।